एक प्यारी सी नर्म और मुलायम नारंगी रंग की बली आज अपने घर की खिड़की के पास बैठी थी। बाहर हल्की हल्की बारिश हो रही। फिर वो दौड़ी सीधा लान में। पानी में छपाक, मिट्टी की खुशबू, और वो मुस्कुरा रही थी। थक कर जब वो घर आई, गर्म गर्म चाय का प्याला और प्लेट में मज़ेदार पकौड़े खाने के बाद बली आहिस्ता आहिस्ता अपने कमरे में गई। नर्म सा बिस्तर, कंबल और एक कोने में जलता हुआ टेबल लैंप। इसने अनराइली आंखें बंद की और बारिश की मध्यम आवाज़ों के साथ वो नींद